बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर नदीम और आप देख रहे हैं जदीद फार्मिंग विद डॉक्टर नदीम। तो लास्ट वीडियोस में हमने डिस्कस किए नफ़ा बख्श फार्मिंग के सतून। तो आज मैं आपके साथ तीसरा नफ़ा बख्श फार्मिंग का सतून डिस्कस करने जा रहा हूं, जिसे हम ब्रीडिंग या अफजाइश नस्ल कहते हैं। जी, तो अफजाइश नस्ल या ब्रीडिंग आपको अगर सही वक्त पर कर ली आपने, तो ये आपकी नफ़ा बख्श फार्मिंग का वाकई ही सतून है और ये आपकी फार्मिंग की कामयाबी की ज़मीन भी होगी। तो मैं आपको बताता चलूँ कि किसी भी जानवर को जब ब्रीड किया जाता है तो उसकी 3 चीज़ें मद्देनज़र रखी जाती है। अगर पहली बार हम उसको ब्रीड कर रहे हैं तो उसकी एज, उसकी वेट और उसकी ब्रीड पे ही डिपेंड करता है उसको जो है जल्द अज जल्द जो है हमने उसको ब्रीड करवाना है या क्रॉस करवाना है। ब्रीडिंग जो है ज़्यादातर जो है जानवरों की आपको बड़ी आसानी से पता चल जाती है अगर उनकी खुराक पूरी हो। जैसे हमारे पास जर्सी गायें हैं, वो बहुत ज़्यादा बोलती हैं, लेकिन भैंसें अक्सर खामोश हो जाती हैं, चुप हो जाती हैं, उनकी का पता नहीं लगता। तो आप ये बात ज़हन में रख लें, अगर आपने नफ़ा बख्श फार्मिंग का शेवा अपनाना है तो आपके जानवर 30 एक बार बच्चा देने के 60 से 90 दिन के अंदर दोबारा गबन हों, दोबारा उनको जो है ना क्रॉस करवा लिया जाए। अगर आप ऐसा ना कर सके तो फिर आपको लॉस होगा। खुदा ना खास्ता अगर आपको पता ही ना चला, आपने एक बार जानवर को ब्रीड करवा दिया और वो गबन है या नहीं है, तो फिर आपको उसका एक बड़ा ख़तरनाक सा नतीजा जो है ना भुगतना पड़ेगा। उसमें ये होगा कि आपको दूध तो आप पूरा जानवर से ले ही चुके होंगे, उसके बाद दोबारा आपने 8 से 9 महीने उस जानवर को बर्दाश्त करना होगा बिना कुछ उससे लिए। तो मैं आपको वो आसान तरीन तरीके और फार्मूले बताना चाह रहा हूँ जिससे आप अपना ब्रीडिंग रिकॉर्ड मेंटेन करें। तो सबसे पहले तो यही गुजारिश है कि मैंने बड़े बड़े फार्म्स पे देखा है वो ब्रीड का रिकॉर्ड नहीं करते। आपको पता होना चाहिए कि आपका जानवर इस तारीख को पहली बार ये इसने जो बच्चा दिया है, या इसकी काविंग हुई है, या सुआ जिसे हम कहते हैं कि इसका पहला सुआ हुआ है। उसके आपने फिर ध्यान रखना है कि हीट साइकिल जो होता है जानवरों का वो होता है 21 दिन। तो आपने कोशिश करनी कि 3rd या 4th हीट पे आपके फार्म के 80 से 95% जानवर जो है दोबारा से गब्बन हो जाएं, ठीक है। और इसमें आपको मदद देगा आपका बनाया गया रिकॉर्ड। तो आपने वो लाजमी रिकॉर्ड बनाना है कि आया आपका कब जानवर गब्बन हुआ है, कब वो बच्चे दे रहा है। ये अगर आपको नहीं पता तो फिर आपको बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। अच्छा, तो ब्रीडिंग करवाने के लिए आसान तरीन जो है उसका एक प्रोसीजर है, वो ये है कि आपको पता चल जाए कि आपका जानवर कब हीट में आ रहा है। तो जो हमारी भैंसें हैं ये 2 से 2.5 साल के अंदर पहली बार जो है हीट में आती हैं, और हमारी जो फ्रीजियन गायें हैं ये भी जो है 12 से 13 महीने में भी गबन हो जाती होती हैं, अगर आपने इनकी खुराक पूरी दी है। इनकी अगर आपने ज़रूरियात, इनके लवाजमात पूरे किए हैं तो ये बहुत टाइम पे हीट में आएंगी और फिर आप उनको आसानी जो है ब्रीड करवा सकते हैं, क्रॉस करवा सकते हैं। तो मैं आपको मज़ीद, हमारे कुछ जो है फार्मर हैं या हमारे कुछ किसान भाई हैं, उन्हें नहीं पता कि जानवर के हीट में आने के क्या क्या साइंस है, तो मैं उस ब्रीडिंग के अमल को आपको जो आसान बनाने के लिए मैं उनके जो है कुछ साइंस बता रहा हूँ। तो सबसे पहले तो आपका जो जानवर है वो अटखेलियाँ करेगा, वो उस दिन कम खाएगा, वो कम दूसरे जानवरों पे चढ़ेगा या दूसरे जानवरों को सूंघेगा या उन्हें चाटेगा, और उन बार बार पेशाब के साथ साथ उनकी पेशाब करने वाली जो जगह है वो कदरे जो है मुतवर्रम हो जाएगी, सूज जाएगी या वो सुर्खी माइल हो जाएगी। कुछ सूरत हाल में ये भी देखा गया कि जानवर डोके करता है, उस दिन दूध पूरा नहीं देता, उस दिन कम खाता है। तो ये कुछ निशानियां हैं, और सबसे जो मेन निशानी है जिसका आपको इल्म होना चाहिए वो ये है कि जब जानवर हीट में आता है तो लेसदार शफाफ मादा जो है वो गिराता है। जी हाँ, लेसदार मगर शफाफ मादा जो है वो गिराएगा, वो तारे दिखाएगा, तो आप समझ आइएगा कि जानवर आपका हीट में आ गया। अब जानवर जब आपका आ गया हीट में तो आपने इसको कब क्रॉस करवाना है, तो आपने 12 से 16 घंटे के दौरान हीट साइंस शो होने के बाद उसको ब्रीड करवाना है। अगर आपका जानवर सुबह के वक्त आपको साइन दे रहा है, हीट का अलामात शो कर रहा है, ज़ाहिर हो गई है, आपको पता लग गया है, ये जितनी भी मैंने आपको निशानियाँ बताई है हीट की ही निशानियाँ अगर आपको ये मिलती हैं तो आप उसको शाम में जो है इंसेमिनेट करवाएंगे। और आप जो उसकी, अब आपने ख़ुद देखना है कि उसकी कुदरती तौर पर उसकी नस्ल कशी करनी है या कि उसको मसनूई तुखमरेज़ी से उसको लेके चलना है। अगर आपने उसको कुदरती, मसनूई और कुदरती में से आपने सेलेक्ट करना है तो ये आपको ध्यान होना चाहिए कि आपने जो बुल सेलेक्ट करना है वो बड़ा ही दानिशमंदाना
अपना जो है कदम उठाना है और बुल आपका साफ़ सुथरा और अच्छा दूध देने वाला, उसकी नानी उसकी परनानी अच्छा दूध देने वाली हो, वो आपने जो है चूज़ करना है। इसके अलावा अगर आप आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन करवाते हैं तो आपने जो है बेहतरीन और तजर्बाकार AI को जो है ढूंढ कर अपने जानवर की इंसेमिनेशन करवानी है। तो ये हमारी आज की वीडियो थी। तो ये नफ़ा बख्श फार्मिंग का तीसरा सतून हमने आपके साथ ब्रीडिंग जो है वो डिस्कस किया है। तो कोशिश कीजिए अपने जानवरों को जो है एक बार सोने के 60 से 90 दिन के अंदर ही दोबारा ब्रीड करवाएं। और अगर आपने ऐसा कर लिया तो ये बड़ा आसान हो जाएगा कि आपको 1 साल में एक बच्चा मिल जाएगा। तो साथ रहें, देखते रहें जदीद फार्मिंग विद डॉक्टर नदीम। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।